इस वक्त स्क्रीन पर आप जिस पक्षी को देख रहे हैं, इस पक्षी का नाम है लायर बर्ड और यह दुनिया का सबसे खूबसूरत पक्षी है और यह अमेरिका में पाया जाता है। इस पक्षी की खास बात यह है कि यह पक्षी जिस आवाज़ को सुनता है हूबहू उसी की नकल कर लेता है। यह पक्षी गाड़ी की हॉर्न की आवाज़, हथौड़े की आवाज़ और लकड़ी काटने जैसे कई आवाज़ों को कॉपी कर लेता है। इस वीडियो में यह पक्षी हूबहू किसी बच्चे के रोने की आवाज़ की नकल कर रहा है।